हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए विंटर स्पेशल वेट लॉस टी लेके आई हूँ जो कि बहुत ही इजी है, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। और इसको लेने से ना सिर्फ वेट लॉस होगा बल्कि आपको जो कफ एंड कोल्ड का प्रॉब्लम होगा इस सीज़न में वो भी बिल्कुल चुटकियों में दूर हो जाएगा। और इस अमेजिंग टी को बनाने से आपका टमी और आपका बेली फैट बहुत अच्छे से रिड्यूस होगा। साथ ही साथ ये आपके साइनस की प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा। पिकॉस पिकॉट के लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इस टी को हम जैसे बनाते हैं, जैसे कि मैं जो अक्सर करती हूँ, 1 लीटर पानी लेती हूँ, उसके अंदर थोड़ा सा अदरक, कच्ची हल्दी, लेमन ग्रास हो तो वो भी डाल दीजिए और थोड़ा सा तुलसी के पत्ते वगैरह डालकर बॉईल कर लेती हूँ। और 5 मिनट बॉईल करने के बाद गैस को बंद करके उसके अंदर 1 छोटी चम्मच ग्रीन टी डालती हूँ। उसके बाद डालेंगे हम इस मैजिक इंग्रेडिएंट को। जी हाँ, ये जो बात मैं कर रही हूँ, इस टी की जो स्पेशलिटी है वो है ये पाउडर, जो कि बना है इन 2 चीज़ों से मिलकर। एक है ब्लैक पेपर, काली मिर्च, और दूसरा है पेपर, जिसे हम हिंदी में पीपली बोलते हैं। पीपली बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है आपके कफ एंड कोल्ड को दूर करने में, साथ ही साथ डायबिटीज़ के लिए और आपके वेट लॉस में भी, क्योंकि इसके बहुत ही अच्छे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होते हैं, जिसके कारण ना सिर्फ आपको डायबिटीज़ वगैरह कम होती है बल्कि ये आपके ऑक्सीजन प्रोवाइड करती है आपकी बॉडी में, और साथ ही साथ आपके एपेटाइट को सप्रेस करती है। बहुत ही अमेजिंग होती है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। किराना शॉप पे आराम से मिल जाती है। तो जितना काली मिर्च लेंगे उतना ही पेपर लेंगे, पीपली लेंगे, और दोनों को मिक्सर में पीसकर आप स्टोर करके रख सकते हैं। अब इसको अगर आपके छोटे बच्चे हैं और उनको कफ एंड कोल्ड हो गया है तो आप उनको भी दे सकते हैं। उसके लिए सिर्फ इस पाउडर को लेना है और उसमें हनी मिलाकर आपको 2-3 बार दिन भर में आपको पिलाना होगा। और इस टी में जो आप वेट लॉस टी बनाएंगे उसमें आप लास्ट में इसको आधा छोटा चम्मच या फिर 2 चुटकी डाल देंगे इस पाउडर को, बस। उसके बाद इसको 10-15 मिनट के लिए इन्फ्यूज़ होने के लिए रख दीजिए और आपका टी बनके तैयार है। अब इस टी को आपको पता ही है कैसे लेना है। आपको हर मील के बाद, ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर के 15-20 मिनट के बाद इसे 1 कप गरम गरम सिप करते हुए पीना है। आपका सारा गले में जितना भी कफ एंड कोल्ड, जो भी आपको प्रॉब्लम कर रहा है, आपका सिर भारी हो रहा है, वो भी हट जाएगा, प्लस आपका वेट लॉस भी हो जाएगा। तो आई होप ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो आपको पता ही है क्या करना है, लाइक शेयर करना है और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। मिलती हूँ अगली बार, तब तक के लिए बाय।